रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला छींक को पसंद करता है और जमाई को नापसंद। और जब तुम में से किसी को छींक आए और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो हर मुसलमान के लिए है जो सुने या रहमकुल्लाह कहे। और जमाई, जब किसी को जमाई आए उसे चाहिए कि वो अपनी ताकत भर उसे रोके और हा की आवाज़ ना कहे, क्योंकि ये शैतान की तरफ से है और शैतान इससे हंसता है।